इज़ नॉट नॉर्मल। आइए आज हम स्नोरिंग या खर्राटे लेने की आदत के बारे में बात करते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स अक्सर सोचते हैं कि स्नोरिंग तो नॉर्मल होती है, इसके पापा स्नोरिंग करते हैं तो ये भी करता है, हमारे घर में तो सभी खर्राटे लेते हैं इसीलिए ये भी खर्राटे लेता है। ये चीज़ नॉर्मल नहीं है। खर्राटे लेना बच्चों में नॉर्मल नहीं होता। जब हमारे नाक के पीछे के सांस के रास्ते में किसी भी कारण से कोई रुकावट होती है और सांस का रास्ता छोटा हो जाता है, तब सोते टाइम बच्चे खर्राटे लेते हैं और ये छोटे नाक के पैसेज से सांस लेने की वजह से एक लाउड आवाज़ आती है। क्योंकि बच्चा एक छोटे नाक के रास्ते से सांस ले रहा है, उसको सांस लेने में मेहनत ज़्यादा लगती है और यही कारण है कि जो बच्चे स्नोर करते हैं उनकी स्लीप क्वालिटी पुअर रहती है। बहुत से बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके सांस का रास्ता कुछ सेकंड्स के लिए कम्प्लीटली बंद हो जाता है, उन्हें सांस नहीं आती है, ऑक्सीजन की मात्रा भी डिप हो जाती है और ये बच्चे उठ के सांस लेने की कोशिश करते हैं और वापस नींद में चले जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये बच्चे उठ के विजिबली उठेंगे और सांस लेंगे, बट ये अपनी गहरी नींद के प्लेन से कच्ची नींद में आते हैं, सांस लेते हैं और वापस गहरी नींद में जाने की कोशिश करते हैं। इस चीज़ को साइंटिफिक टर्म्स में हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। अगर आपका बच्चा हफ्ते में 3 से ज़्यादा रात स्नोर करता है, ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेता है, अगर वो रेस्टलेस सोता है, बार बार करवट बदलता रहता है, उठता है, पेट पे सोना पसंद करता है, अगर वो दिन में थका हुआ रहता है, उसको ठीक से दिन में स्कूल में कंसंट्रेट नहीं कर पाता है, उसको दिन में नींद आती है, या फिर आपको लगता है कि सोते टाइम वो उठ के सांस लेने की कोशिश कर रहा है, ये कुछ लक्षण हैं जो अगर आपको अपने बच्चे में दिखते हैं तो उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है और आपको एक पीडियाट्रिक पल्मोनोलॉजिस्ट के पास उसकी चेकअप कराने की ज़रूरत है।